defining vision and strategy for a startup. As you know, the NCID is organizing a weekly one-hour Facebook Live and YouTube Live session on innovation, entrepreneurship, and startup for IGNU students and faculty, covering different topics of common interest. The program aims at encouraging and motivating IGNU students towards innovation, entrepreneurship, and startup. The 46th session in the series, titled Defining Vision and Strategy for a Startup, is being organized today. To know more about this topic, today we have with us Dr. Vijeta Banwari. Dr. Vijeta Banwari is Associate Professor of Economics at the Indira Gandhi National Open University. She has 13 years of rich teaching and research experience. She has various research papers and books to her credit. She has closely worked with the industry as training and placement officer in her previous organization. Dr. Vijeta has extensive experience of conducting pre-placement training sessions and personality development workshops for young people. I welcome you, Dr. Vijeta, to today's session. Thank you, ma'am. We also have with us Dr. O.P. Sharma, Director, NCID. Before I request Dr. Vijeta Banwari to deliver her talk, I would request Dr. Sharma to say a few words, please. Dr. Sharma. Thank you, Dr. Mamita, and good morning to all who have joined us through Google Meet as well as YouTube and Facebook Live. I welcome Dr. Vijeta Banwari, and we are really thankful to you, Vijeta ji, for sparing time to address our students on this very important topic. Basically, as Dr. Mamita has mentioned, the National Center for Innovation in Distance Education is trying to motivate our students, encourage our students towards innovation, startup, and entrepreneurship. In that context, when we talk about the startup, they always ask how to start up, what should be the strategy, what should I think, what should be my ultimate goal. These many questions they normally ask in our different programs. And we have noticed that they are always trying to find answer for such questions. Because ultimately our aim is whatever ideas they are coming with, that idea should be converted into a startup or a successful enterprise. That is our aim. But when we say that they should be able to convert that idea into a startup, then what should be basically the strategy? What should be their vision? In that context, I hope today's program will be very useful for them. And because what I think you will be explaining the entire path, entire journey, what a person should take to be a successful entrepreneur, successful businessman, to set up a successful startup. In that context, this session is going to be very useful. So thank you very much for sparing time and then making it possible to address our students. And I hope this program will be useful for them. So without taking much time, I think, Dr. Mamita, we can invite Dr. Vijeta to address the students. Thank you, Dr. Sharma. Now I would like to invite Dr. Vijeta to deliver her talk. Dr. Vijeta would be talking on the topic, defining vision and strategy for a startup. Dr. Vijeta, please. Dr. Sharma, I think there is a... Dr. Vijeta, you are there? There seems to be a... to interact with... I just want to ask, can you see my... can you hear me? No, yes, Dr. Can hear you, but your PPT is not visible. All right. So I think I should try to share it once again. Yes, now it is visible. Now I think it is visible. Yes, it is. So I first want to thank you, Dr. O.P. Sharma, Dr. Mamita Das, for giving me this opportunity to interact with our learners on a very important topic, defining vision, mission, and strategy for a startup.
Now, I chose this topic because this topic is very basic, extremely basic, and also not very basic. Why basic? Because we suppose that whenever you're starting a business or whenever you're venturing into anything, you will set up your vision, mission, you will define them. And this, we often, I have seen that most of our learners or most of the people on the founders, they concentrate on the product. They concentrate. This topic is very basic, yet not very basic. Now, before I start talking about initially, this vision and mission, how do you decide? Often I think that you use vision and mission. They often say, but am I audible now? From internet. Yes, you are. Yes, Some glitch in the process. Would you be able to share my PPT? Yeah, let me try. Yes. So, till the time Momita ma'am is sharing my PPT, let me share vision statement of some of the biggest companies in the world. LinkedIn, create economic opportunity for every member of the global workforce. Meta, give people the power to build community and bring the world closer together. Now, this is a small exercise for the learners, all the viewers through Facebook Live. Can you think what is common in that? What are the common points that you can derive from it? Can you understand what is the company trying to communicate through vision statement? Often people are confused. What is vision? What is mission? And why are they important? Don't you, shouldn't you focus on the product that you're working on? Shouldn't you focus on getting finances, making your product better? Yes, of course. But it is very important to set up vision and mission because it gives strategic direction. Okay, not just for you, but for the employees of your organization also. As an organization, when you hire new people, you want to make sure that all the objectives and goals that they have in their mind align with the company's goals and objectives, which is sometimes very difficult, especially for a startup. So when you define a vision and mission for your company, you are kind of giving direction to the employees also, to all the stakeholders for that matter. Not just the shareholders, but the people who are going to allocate funds to you. They also have clarity in their mind, what exactly you're planning to do, how exactly you're planning to do. In a way, you can say that it is like providing roadmap to everyone, all the stakeholders. Momita ma'am, next slide, please. So next thing that I want to ask you is, what is vision? How do we describe a vision? You know, vision state is like ideal future state of your business. How exactly you see your company to fit in the world? What kind of impact do you want your company to have on the clients, on the economy, on the country, on the world as a whole? You know, if you have to set up a vision for your company as a startup,
think about the world that you want to build with your customers, with your companies, with your products. I read a statement once in a book that people don't buy the product that you sell. They also buy the values that you sell with it. So if you have a clear vision of how exactly you want your company, your product to change the society for better, it will definitely have a stronger impact on customers. So I highlight it again, when you're focusing on the product or the service that you're going to provide, focus on setting up a vision also. Now, as requested in my last Facebook Live, I will try to be bilingual. I will use both the languages, Hindi and English, in my speech. So, specifying, I shared with you one vision of a company, Meta. Give people the power to build community and bring the world closer together. So in this vision, Meta is trying to talk the world that they are trying to create with the help of the service that they offer. Okay, so that is how you have to frame vision of your company. एक और चीज जो आपको हमेशा ध्यान रखनी है विजन सेटअप करते समय कि विजन हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए होती है. विजन एक तरीके से गोल है जो आप अपनी कंपनी के लिए सेट कर रहे हो. अगर एक विजन गोल है तो मिशन क्या है, क्या वो भी गोल नहीं है? विजन और मिशन कैसे डिफाइन किए जाए, उनमें कैसे डिफ्रेंशिएट किया जाए, उसे जानने के लिए पहले थोड़ा सा मिशन के बारे में समझते हैं. विजन एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि ब्रांड की गाइडिंग लाइट है जो आपको बताएगी कि आपको कैसे चलना है, कहाँ जाना है. मिशन है कैसे और कहाँ. मिशन में आप डिसाइड करते हो व्हाट यू हैव टू अचीव एंड हाउ यू हैव टू अचीव. विजन टेल्स यू व्हाई यू शुड अचीव इट. मिशन स्टेटमेंट क्लैरिफाइज व्हाट द कंपनी वांट्स टू अचीव, व्हाट दे वांट टू सपोर्ट एंड व्हाई दे वांट टू सपोर्ट इट. सो इट इज मोर ऑफ अ शॉर्ट टर्म थिंग, व्हेयरएज विजन इज लॉन्ग टर्म. विजन आप जैसे अभी अपना बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो आप एक अभी सेटअप करेंगे कि लॉन्ग टर्म के लिए, मान लीजिए 10 साल के लिए. मिशन 10 साल में हो सकता है आपका 50 बार चेंज हो जाए, क्योंकि मिशन आप सिर्फ ये डिसाइड कर रहे हैं कि आप अपनी विजन तक कैसे पहुंचेंगे, आप अपनी विजन को कैसे अचीव करेंगे. ओके, तो मेजरली अगर मुझे डिफ्रेंशिएट करना है विजन और विजन मिशन स्टेटमेंट्स और विजन स्टेटमेंट के बीच में, तो मैं ये कहूंगी कि एक तरीके से विजन जो है डेस्टिनेशन है और मिशन जो है आपका कंपास है. मिशन आपको डायरेक्शन दे रहा है कि आपको किस राह की तरफ बढ़ना है. विजन स्टेटमेंट को हम एक तरीके से ये भी कह सकते हैं कि वो कंपनी का फ्यूचर है. वो ये बता रहा है कि आप आज से 10 साल बाद कहां होंगे. जैसे कि आप स्लाइड में देख सकते हैं, विजन स्टेटमेंट एक्सप्लेन करता है कि कंपनी हायर लेवल पे कहां एग्जिस्ट कर रही है और फाउंडर की विजन क्या है बेटर वर्ल्ड के लिए. व्हेयरएज मिशन स्टेटमेंट इज एन एक्शन ओरिएंटेड स्टेटमेंट. इट गिव्स यू अ जनरल डिस्क्रिप्शन ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन, इट्स फंक्शंस, इट्स प्रोसेसेस, व्हाट एग्जैक्टली यू आर गोइंग टू डू इन योर बिजनेस. अगर मैं किसी भी कंपनी की विजन और मिशन स्टेटमेंट को ज्वाइन कर दूं, मिला दूं, तो वो बनता है एक कंपनी का पर्पस. दैट इज व्हाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू डिफाइन इट. नाउ लाइक आई मेंशन्ड इन द स्टार्टिंग, इन टुडेज सेशन वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट विजन एंड मिशन. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू टर्म्स, व्हाई इज इट इंपॉर्टेंट टू डिफाइन विजन एंड मिशन, एंड हाउ टू स्टेप इट, हाउ टू फ्रेम इट फॉर योर कंपनी. सो आई एम ऑल्सो गोइंग टू गिव यू guiding principles for framing vision and mission for a startup. Now, before I move to that, let us discuss more on importance of defining vision and mission. जैसे कि मैंने आपके साथ पहले भी डिस्कस किया था, आप एक स्टार्टअप है, आप नए लोग हायर करेंगे, नए एम्प्लॉयज हैं, उनके अपने गोल्स और ऑब्जेक्टिव होंगे, जो हो सकता है कि आपके गोल्स और ऑब्जेक्टिव से अलग हो. उनका ऑब्जेक्टिव हो सकता है मैक्सिमम रेवेन्यू अर्न करना ताकि उनकी सैलरी बढ़ सके. आपका ऑब्जेक्टिव हो सकता है मार्केट सेटअप करना, मार्केट पोटेंशियल कैप्चर करना, या फिर अपना एक नीश क्रिएट करना. इसलिए जब आप एक विजन और मिशन स्टेटमेंट डिफाइन करते हैं
तो एक तरीके से आप अपने एम्प्लॉइज को भी कम्युनिकेट कर रहे हैं कस्टमर्स के साथ साथ कि हम क्या अचीव करना चाहते हैं. और जब आप एक विजन और मिशन स्टेटमेंट बना रहे हैं जो कायदे से आपको कंपास और डायरेक्शन का काम कर रहा है, तो इससे एम्प्लॉइज में एक सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस भी आती है, क्लैरिटी भी आती है. दे आर वेरी क्लियर व्हाट एग्जैक्टली दे वांट टू अचीव एंड हाउ एग्जैक्टली दे आर गोइंग टू अचीव इट. हाउ डू दे सी देमसेल्व्स इन फ्यूचर, मे बी आफ्टर 10 इयर्स और 20 इयर्स. इट ऑल्सो हेल्प्स देम टू मोटिवेट यू नो देमसेल्व्स टू वर्क हार्डर in order to achieve success. जब हमारे पास vision और mission के through एक clarity होती है, एक purpose होता है business का, एक product create करने का, एक service provide करने का, इससे हमारा एक mindset भी change होता है, इससे हमारा positive mindset बनता है और हम अपने business को grow कराने के बारे में सोचते हैं. ये तो थी employees के पास की बात. अगर मैं customers की बात करूँ, जैसे मैंने पहले भी discuss किया, कस्टमर्स सिर्फ ये नहीं देखते कि आप क्या खरीद रहे हैं, क्या बेच रहे हैं और वो कैसा प्रोडक्ट है. बिल्कुल देखते हैं, लेकिन उसके साथ साथ वो ये देखते हैं कि आप एज अ कंपनी क्या है, आपकी कोर वैल्यूज क्या है, आपका वैल्यू सिस्टम क्या है, आप सोसाइटी के लिए क्या कर रहे हैं. और जैसे जैसे आने वाली जनरेशन है वो इस चीज पे बहुत फोकस करेंगी. आप देख लीजिएगा टॉप कंपनीज जितनी भी वर्ल्ड में है, दे आर paying a lot of focus on their social contribution also. और यही social contribution आपके vision और mission में reflect भी करना चाहिए. Vision एक तरीका है communicate करने का कि आपकी product की और आपकी core values क्या है, और वो core values इस society को, इस world को एक better place बनाने में कैसे help करेंगे. अब अगर आपको स्ट्रैटेजी अपना विजन और मिशन आपने बनाना है अपने स्टार्टअप के लिए, तो आप ये विजन और मिशन कैसे डिफाइन करेंगे, क्या क्या चीजें हैं जो आपको इन विजन और मिशन में इंक्लूड करनी पड़ेंगी, और उसको एक स्टेटमेंट में कैसे कन्वर्ट करना पड़ेगा, अब हम इस बारे में बात करेंगे. आई थिंक अभी मेरे 15 मिनट के सेशन में आपको ये तो अच्छे से समझ में आ चुका होगा कि विजन और मिशन इम्पॉर्टेंट क्यों है, क्यों डिफाइन करना चाहिए अपने स्टार्टअप के लिए हमें विजन और मिशन, और उसे क्या बेनिफिट हो सकता है एम्प्लॉयज की टर्म्स में, कस्टमर्स की टर्म्स में और सभी स्टेक होल्डर्स की टर्म्स में. अब मेन पॉइंट ये है कि जितने भी स्टार्टअप्स जिनसे भी मेरा इंटरेक्शन होता है, अक्सर उनके पास इतना टाइम ही नहीं होता कि वो इन चीज़ों के बारे में सोचें. लेकिन जैसे मैंने अपने सेशन में कई बार कहा है, ये बहुत बेसिक चीज़ें हैं जो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देनी होगी. So there are some questions that you should ask first before you are defining vision. Who are we? Hum kaun hain? Hum kya karna chahte hain? Hum kya kar rahe hain? Hum yahan kyun hain? Hum is business mein kyun hain? Kya cheez hai jo hum create karna chahte hain? Kaisi company hai jo hum hain? Kaisi company hai se mera matlab hai aapki core values kya hain? Kya aap Honesty, transparency, इन सब values को importance देते हैं? अगर आप ये इन चीज़ों को importance देते हैं, अगर ये आपकी core values का part है, तो ये आपकी vision statement में reflect होनी चाहिए. इसीलिए मैं सारे startups को ये suggest करूँगी कि थोड़ा सा time दें अपने business के अलावा इन चीज़ों को सोचने में, इन चीज़ों को identify करने में थोड़ा सा time दें, ताकि वो एक proper vision और mission statement frame कर सकें और अपने स्टेक होल्डर्स को कम्युनिकेट कर सकें. इसके अलावा आपको ये भी सोचना पड़ेगा कि व्हाट काइंड ऑफ कंपनी डू वी वांट टू बिकम, हम क्या बनना चाहते हैं, हमारा फ्यूचर गोल क्या है, क्या हम कंपटीशन के थ्रू नंबर वन कंपनी बनना चाहते हैं, या हम कोऑपरेशन के थ्रू अपनी एक नीश प्लेस क्रिएट करना चाहते हैं. ये भी आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, क्योंकि ये भी आपकी विजन और मिशन स्टेटमेंट से कम्युनिकेट होगा. Along with that, you also have to identify what kind of company must we become. इन दोनों बातों में क्या डिफरेंस है? एक तो वो बात है कि हम क्या बनना चाहते हैं, हमारी एस्पिरेशन क्या है, हमारा व्यू पॉइंट क्या है, हमारी थिंकिंग क्या है, और हम इस दुनिया को, इस वर्ल्ड को कैसे बेटर प्लेस बनाना चाहते हैं. लेकिन उसके साथ साथ अपनी विजन, मिशन और स्ट्रैटेजी डिफाइन करने के लिए ये भी जानना जरूरी है कि सोसाइटी की हमसे क्या एक्सपेक्टेशंस है,
what kind of company must we become? What is expected from us? In the economy, do we expect to be an employment generator? Do we, are we expected that we create something new? Are we expected to innovate? We have to identify social expectations also. ये आपको याद रखना है कि जो विजन और मिशन स्टेटमेंट है आपका कम्युनिकेशन है आपकी सोसाइटी के साथ आपके कस्टमर्स के साथ आपके स्टेक होल्डर्स के साथ और विजन और मिशन जितना स्ट्रेट सिंपल क्लियर कंसाइज और आपकी कोर वैल्यूज को रिफ्लेक्ट करेगा उतना ज्यादा कस्टमर्स आपके बिजनेस की तरफ आपके प्रोडक्ट की तरफ और आपकी सर्विस की तरफ अट्रैक्ट होंगे ओके तो विजन और मिशन ये नहीं है कि सिर्फ एक पेपर का काम है कि पेपर पे सब कंपनीज डिफाइन करती हैं वेबसाइट पे डिफाइन करती हैं नहीं ये एक जरिया है कम्युनिकेशन का इसलिए ये बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि आप अपनी विजन मिशन को बहुत अच्छे से डिफाइन करें स्पेसिफिक रहें कंसाइज रहें टू द पॉइंट रहें कई बार मैं देखती हूँ कई कंपनीज की विजन स्टेटमेंट्स बहुत लंबी लंबी होती है और कई बार उनके एम्प्लॉयज को भी खुद याद नहीं होती तो ये चीज भी आपको अवॉइड करनी है अपना विजन और मिशन डिफाइन करते समय आपको बहुत क्लियर और स्पेसिफिक रहना है अब अगर आप मेरे टॉपिक पे नोटिस करें तो टॉपिक में तीन पॉइंट्स हैं विजन मिशन स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी और विजन मिशन का क्या रिलेशनशिप है क्या कनेक्शन है वेल आपका जो विजन और मिशन होता है वो आपकी स्ट्रैटेजी को भी डिफाइन करता है कैसे स्ट्रैटेजी क्या है सबसे पहले ये समझने की कोशिश करते हैं स्ट्रैटेजी को हम कहते हैं कि हमारे मान लीजिए कोई भी ऑब्जेक्टिव्स हैं हम उन ऑब्जेक्टिव्स को कैसे अचीव करेंगे तो कहीं ना कहीं आपकी स्ट्रैटेजी आपके विजन और मिशन से अफेक्ट होती है विजन आप कहाँ पहुंचना चाहते हैं मिशन आप कैसे वहां पहुंचेंगे क्या डायरेक्शन है अपने अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव को अचीव करने की स्ट्रैटेजी उस मिशन से ही कनेक्टेड है जो आपको आपकी विजन तक ले जाएगी अब जब हम एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपनी स्ट्रैटेजी आइडेंटिफाई करें हम क्या कैसे आगे बढ़ेंगे अपने बिजनेस में कैसे हम अपने प्रोडक्ट को मार्केट तक कस्टमर्स तक लेके जाएंगे कैसे उसको प्रमोट करेंगे और कैसे उसको एस्टैब्लिश करेंगे एक सोसाइटी में एक मार्केट में तो यूजुअली हम दो टाइप की स्ट्रैटेजीज की बात करते हैं कंपटीशन या फिर कोऑपरेशन आपको ये भी अपने विजन मिशन के साथ ही डिसाइड करना पड़ेगा कि आपकी स्ट्रैटेजी क्या है क्या आप दूसरी कंपनीज जो मार्केट में एग्जिस्ट कर रही हैं उनके साथ कोऑपरेट करके अपने बिजनेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं या फिर आप उनके साथ कॉम्पीट करके आगे बढ़ाना चाहते हैं अपनी एक जगह क्रिएट करना चाहते हैं इसके अलावा दो डिसीजन और आपको लेने पड़ेंगे क्या आप एक नया प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं इनोवेटिव प्रोडक्ट या आप जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है उसी को थोड़ा सा चेंज करके उसी को मॉडिफाई करके एक अपनी प्लेस क्रिएट करना चाहते हैं अगेन दोनों क्वेश्चंस के आंसर आपकी विजन और मिशन स्टेटमेंट पे डिपेंड करते हैं अगर आपकी विजन है कि आप एक ऐसी कंपनी बने जो इनोवेट करती है जो ग्लोबल है जो नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करती है और ऐसे प्रोडक्ट्स लॉन्च करती है जो कोई और कंपनी नहीं कर रही तो आपको थोड़ी सी कॉम्पिटिटिव स्ट्रैटेजी आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी तो कुछ क्वेश्चंस हैं आप मेरी स्क्रीन पे मेरी स्लाइड में देख सकते हैं जो आपको पूछने पड़ेंगे अपने आप से व्हाट इज आवर ऑब्जेक्टिव व्हाट आर द एंड्स वी सीक हमारे ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं हम क्या अचीव करना चाहते हैं हमारा विजन क्या है और क्या एंड है जो हम सीख करना चाहते हैं काफी ऑप्शंस हैं आपकी एक ऑप्शन जैसे मैंने पहले कहा हो सकती है कि अपनी एक नीश मार्केट क्रिएट करना एक ऐसी कंपनी बनाना एक ऐसा सेटअप क्रिएट करना जहां पे आपका कोई कॉम्पिटिटर ना हो जहां पे आपके पास पैसा हो पावर हो और आप एक नया प्रोडक्ट क्रिएट कर रहे हो जिसका कॉम्पिटिटर ना हो या फिर कोऑपरेशन स्ट्रैटेजी कौन सी स्ट्रैटेजी ज्यादा रेलिवेंट है वो डिपेंड करेगा आपका प्रोडक्ट कैसा है आप कितने अग्रेसिव मार्केटर हैं और कितने कॉम्पिटिटर्स हैं मार्केट में इन सब चीजों पे डिपेंड करेगा लेकिन एक धारा जो अब चल रही है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ वो धारा है
कि अब कंपनीज ये समझने लगी हैं कि अगर हम कंपीट करेंगे तो हमारे पास प्रेशर ज्यादा है, लॉस का चांसेस ज्यादा है, रिस्क बहुत ज्यादा है, लेकिन अगर हम कोऑपरेट स्ट्रेटजी फॉलो करते हैं तो उसमें पॉसिबिलिटी है कि हम दूसरी कंपनीज के साथ मिलके एक बेटर वर्ल्ड तो क्रिएट कर ही पाए बल्कि अपने प्रॉफिट्स को भी मैक्सिमाइज कर पाए। तो आई नो जितने भी स्टार्टअप्स हैं, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं फेसबुक के थ्रू हमारे के माध्यम से हमारे साथ जुड़े हैं, ऑब्वियसली उनका मोटिव है कि वो प्रॉफिट्स अर्न करें, वो अपने स्टार्टअप को सेटअप करें, इस्टेब्लिश करें। तो ये स्ट्रैटेजी भी आपको विजन और मिशन के बेसिस पे मिलेगी। उसके अलावा सेकेंड क्वेश्चन जो आपको अपने आप से पूछना पड़ेगा वो है व्हाट कोर्सेज ऑफ एक्शन माइट लीड टू द एंड्स वी सीक। क्या एक्शन लेना पड़ेगा आपको जिससे हम उस एंड को, जो हमारा एंड ऑब्जेक्टिव है, उसको अचीव कर सके। इस क्वेश्चन का आंसर एक तरीके से आप ये कह सकते हैं आपकी मिशन स्टेटमेंट में रिफ्लेक्ट होना चाहिए। वो एक्शंस जो आपके गोल तक, आपके ऑब्जेक्टिव तक ले जाए। एक्शंस जैसे कि नंबर वन, कई स्टेप्स होते हैं प्रोडक्ट डेवलपमेंट में, आपको पता ही है। सबसे पहले आप एक आइडिया लेंगे, उस आइडिया के बारे में सोचेंगे, उस आइडिया को कैसे आपको कंक्रीट फॉर्म में एक प्रोडक्ट या सर्विस के फॉर्म में लेके आना है, उस बारे में फोकस करेंगे। अब जब आप ये फोकस कर रहे हैं कि क्या कोर्स ऑफ एक्शन लें और क्या प्रोडक्ट, अपने विजन को आप एक प्रोडक्ट में कैसे कन्वर्ट करें, तो एक कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है जो हम इकोनॉमिक्स में भी बहुत पढ़ते हैं, वो है यूटिलिटी। यूटिलिटी एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो आप अपनी विजन और मिशन स्टेटमेंट डिफाइन करने में भी रख सकते हैं। अब यूटिलिटी क्या है? यूटिलिटी यानी कि यूजफुलनेस ऑफ एनी प्रोडक्ट और अ सर्विस। एक टाइम था जितनी भी कंपनीज थी वो प्रोडक्ट पे फोकस करती थी, वो सर्विस पे फोकस करती थी। दे यूज्ड टू फोकस ऑन द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट एंड सर्विस दैट दे आर ऑफरिंग। नाउ इट इज चेंजिंग। नाउ इट इज इंस्टेड ऑफ प्रोडक्ट ओरिएंटेड, द अप्रोच इज मोर ऑफ अ कस्टमर ओरिएंटेड। यू हैव टू आइडेंटिफाई व्हाट गिव्स यूटिलिटी टू योर कस्टमर। क्या चीज है जो आपके कस्टमर के लिए उपयोगी होगी, कौन सा प्रोडक्ट, कौन सी सर्विस। तो जब आपके पास आइडिया है और जब आप अपनी स्ट्रेटजी फॉर्म कर रहे हैं तो आप इस बात को बहुत ज्यादा फोकस करें, इस बात पे कि यूजफुल होंगे। ओके, अब जैसे मैं इसके लिए बहुत छोटा सा एग्जांपल लेना चाहती हूँ। पहले बहुत सारे नए बिजनेसेस, पिछले कुछ 10 साल में बहुत सारे नए बिजनेसेस उभर के आए हैं और जो बहुत अच्छा कर रहे हैं। ओला उबर हो गया, उनको थोड़ा सा 10 साल से ज्यादा टाइम हो गया। अर्बन क्लैप हो गया, एयरबीएनबी हो गया। एयरबीएनबी के पास अपना कोई प्रोडक्ट नहीं है बट दे आर डूइंग ग्रेट। व्हाई? बिकॉज दे आर प्रोवाइडिंग यूटिलिटी टू द कंज्यूमर। दे हैव अ विजन इन माइंड, देयर इज अ विजन दैट दे वांट टू, दे हैव क्रिएटेड फॉर द वर्ल्ड। नाउ दे हैव converted it into strategy, and that is what as a startup you will also have to do. Once you have identified what gives utility to the consumer, how can you go about it, another important decision that you will have to take while framing your strategies are what are the means at your disposal. means at your disposal se matlab hai funds, resources. Kya resources hain aapke paas और उनको आप कैसे बेस्ट वे में अलोकेट कर सकते हो। जब आपकी विजन क्लियर होगी तो आपकी रिसोर्स अलोकेशन भी काफी बेटर हो जाती है। आपको पता है कि आपको कैसे अपने रिसोर्सेज अलोकेट करने हैं और कैसे वो रिसोर्सेज आपको आपकी गोल की तरफ ले जाएंगे। अब जब मैं वर्ड यूज कर रही हूँ रिसोर्सेज, तो क्या मेरा मतलब सिर्फ फाइनेंशियल रिसोर्सेज से है, मनी से है, कैपिटल से है? ऑफकोर्स, लेकिन उसके साथ साथ एक और चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इनफैक्ट आजकल फाइनेंशियल रिसोर्सेज से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गई है, वो है ह्यूमन रिसोर्सेज। द स्किल्स दैट योर एम्प्लॉइज पोजेस, द स्किल्स दैट योर एम्प्लॉइज हैव। तो जब आप अपनी स्ट्रेटजी फ्रेम कर रहे हैं, मान लीजिए आपने डिसाइड किया कि मैं कॉम्पिटिटिव रहना चाहता हूँ और अपने जितने भी कॉम्पिटिटर्स हैं उनके साथ अग्रेसिव प्लेयर बन के अपने प्रोडक्ट को इस्टेब्लिश करना चाहता हूँ। मान लीजिए आपने ऐसी स्ट्रैटेजी फॉर्म की है,
इस स्ट्रैटेजी को मटेरियलाइज करने के लिए आपको चाहिए अच्छे लोग, पीपल विद गुड स्किल सेट, पीपल हु कैन फेस दैट कॉम्पिटिशन. सो फर्स्ट यू विल हैव टू असेस, डू यू हैव इनफ ह्यूमन रिसोर्सेस, डू यू हैव इनफ फंड्स टू कम्पीट और से कोऑपरेट. इस एनालिसिस करने के बाद ही आप अपनी स्ट्रैटेजी फ्रेम कर सकते हैं. फाइनेंशियल रिसोर्सेज में भी बहुत सारी चीजें आ जाती हैं. आपको देखना पड़ेगा कि आपकी फंड्स कहाँ से मिल रहे हैं, कौन कौन आपके इन्वेस्टर्स हैं. अगेन इन्वेस्टर्स के लिए भी आपकी विजन और मिशन स्टेटमेंट काफी इंपॉर्टेंट रहती है. इन्वेस्टर्स को अगर आपके आइडिया में तभी फेथ होगा, तभी दे विल बिलीव यू व्हेन योर विजन एंड मिशन एक्चुअली रिफ्लेक्ट्स व्हाट यू वांट टू अचीव एंड हाउ यू आर गोइंग टू अचीव. ओके, तो मैं बार बार आपको विजन और मिशन स्टेटमेंट पे इसलिए लेके जा रही हूँ क्योंकि मुझे पता है कि बहुत सारी कंपनीज, बहुत सारे स्टार्टअप्स इस चीज पे फोकस नहीं करते. लेकिन आपके पूरे बिजनेस को सेटअप करने के लिए दो चीजें जो सबसे जरूरी हैं, वो विजन और मिशन ही है. वही आपको क्लैरिटी देंगी आगे बढ़ने के लिए. कमिंग बैक टू द मीन्स एट आवर डिस्पोजल, आपके इन्वेस्टर्स कौन है, आपके पास कितने फंड्स रहेंगे, लॉन्ग टर्म में कितने फंड्स हैं, इस बात के बेसिस पे ही आप अपनी स्ट्रैटेजी आइडेंटिफाई करोगे, स्ट्रैटेजी डिफाइन करोगे. अब आप कोई भी बिजनेस कर रहे हैं तो मान लीजिए आपके पास फंड्स भी बहुत सारे हैं, लेकिन उसके अलावा हमेशा कोई ना कोई कॉन्स्ट्रेंट, कोई रिस्ट्रेंट हमेशा आपके बिजनेस में आपके आगे रहेगा. तो जब आप अपनी स्ट्रैटेजी फ्रेम कर रहे हैं तो इन कॉन्स्ट्रेंट्स और रिस्ट्रेंट्स को भी लिस्ट डाउन कीजिए. जैसे कि हम कहते हैं स्वॉट एनालिसिस, स्ट्रेंथ्स, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स. स्वॉट एनालिसिस एक स्ट्रैटेजी का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है. आपको ये देखना पड़ेगा आपकी स्ट्रेंथ्स क्या क्या है, आपकी वीकनेसेस क्या क्या है, कौन से ऐसे एरियाज हैं जिनमें आप नहीं कर सकते हैं अपने बिजनेस को, आपके पास इनफ या तो ह्यूमन रिसोर्स नहीं है या फंड्स नहीं है. मार्केट में अपॉर्चुनिटीज क्या है, अपॉर्चुनिटीज एज इन कितना कस्टमर बेस है, कस्टमर्स की रिक्वायरमेंट कितनी है, आप अपने प्रोडक्ट के थ्रू कितने कस्टमर्स को यूटिलिटी प्रोवाइड कर सकते हैं, उनकी कैसे रिक्वायरमेंट पूरी कर सकते हैं, ये आइडेंटिफाई करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. थ्रेट्स यानी कि आपके कॉम्पिटिटर्स कौन कौन से हैं, उनका बिजनेस कितना बड़ा है, वो कितने एग्रेसिव हैं, उनकी विजन और मिशन आपकी विजन मिशन से कैसे डिफरेंट है, उनकी स्ट्रैटेजी क्या है, क्या वो कम्पीट करने में बिलीव करते हैं, क्या वो अग्रेसिव प्लेयर है मार्केट में. आपको ये चीजें आइडेंटिफाई करनी पड़ेंगी. यही चीजें आपको रिस्ट्रेंट्स और कॉन्स्ट्रेंट्स बनती हैं. इसके अलावा एक और एनालिसिस जो हम स्ट्रैटेजी फ्रेम करने में जिसके बारे में बात करते हैं, जो हमारे एक्शंस को रिस्ट्रेंट या कॉन्स्ट्रेंट करता है, उसको हम कहते हैं पेस्टल एनालिसिस. पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल, टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स दैट आर गोइंग टू अफेक्ट योर बिजनेस. तो जब आप अपनी स्ट्रैटेजी बना रहे हैं, पहले अपना स्वॉट एनालिसिस कीजिए, आपकी स्ट्रेंथ्स, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स. उसके बाद पेस्टल एनालिसिस कीजिए. थोड़ा सा मैं 5 मिनट पेस्टल एनालिसिस के बारे में बात करना चाहूंगी क्योंकि जितने भी आपके बिजनेस में कोई भी कॉन्स्ट्रेंट आएगा, कोई रिस्ट्रेंट है, वो मेजरली इन्हीं एस्पेक्ट्स में कवर हो जाता है. पॉलिटिकल, तो जब आप अपना बिजनेस सेटअप कर रहे हैं, आप अपनी विजन मिशन डिफाइन कर रहे हैं, आप अपनी स्ट्रैटेजी फॉर्मुलेट कर रहे हैं, आपको देखना पड़ेगा कि आपके बिजनेस को कौन कौन से पॉलिटिकल फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं. पॉलिटिकल फैक्टर्स में कहां कहां आपको अप्रूवल्स लेने पड़ेंगे, कहां इन्वेस्टमेंट को लेके लिमिट है, कौन से फॉर्म्स फिल करने पड़ेंगे, आपको कैसे अप्लाई करना पड़ेगा. मेजरली अगर मैं कॉन्स्ट्रेंट की टर्म्स में बात करूं तो आपको ये देखना पड़ेगा कि कौन से ऐसे पॉलिटिकल फोर्सेस हैं जो आपके बिजनेस को अफेक्ट कर सकते हैं नेगेटिवली. क्योंकि जब आपने वो डिसाइड कर लिया तो आप उसको अपनी स्ट्रैटेजी में इनकॉर्पोरेट करोगे. आप देखोगे कि आपको उन पॉलिटिकल कॉन्स्ट्रेंट्स को कैसे हैंडल करना है, कैसे मैनेज करना है. पॉलिटिकल तो इस क्वाड्रेंट का एक पार्ट है, लेकिन उसके अलावा और भी चीजें हैं जैसे कि इकोनॉमिक कॉन्स्ट्रेंट्स. इकोनॉमिक कॉन्स्ट्रेंट्स, इकोनॉमिक फैक्टर्स से जब मेरा मतलब है तो सिर्फ आपके बजट से नहीं है, उसकी बात तो हम पहले ही कर चुके हैं. आपको कहाँ से फंड्स मिलेंगे, आपके इन्वेस्टर्स कौन से हैं,
इकोनॉमिक फैक्टर्स यानी इकोनॉमी एज अ होल कैसा कर रही है, इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स कैसे है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आरबीआई अलग अलग रेट्स डिसाइड करता है जैसे रेपो रेट, रिवर्स रेपो रेट, इंटरेस्ट रेट, वो क्या सेटअप किया है, उनकी मॉनेटरी पॉलिसी क्या है, क्या इंटरेस्ट रेट कम होने वाला है, क्या बढ़ने वाला है, इकोनॉमी ओवरऑल कैसे कर रही है, जीडीपी ग्रोथ रेट क्या है, क्या इकोनॉमी कहीं स्लो डाउन की तरफ तो नहीं जा रही, आप अपना बिजनेस स्टार्ट करें लेकिन लोगों के पास इनफ फंड्स ही ना हो आपके प्रोडक्ट या सर्विस को बाय करने के लिए, तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब आप इकोनॉमिक फैक्टर्स को आइडेंटिफाई कर रहे हैं आप सिर्फ अपने फैक्टर्स मत देखिए, आप इकोनॉमी एज अ होल की कंडीशन भी देखिए, आप ये देखिए कि क्या इकोनॉमिक एनवायरनमेंट कंड्यूसिव है आपकी इन्वेस्टमेंट के लिए या नहीं, और अगर नहीं है तो क्या सही टाइम होगा, क्या आपको वेट करना चाहिए उस अपॉर्चुनिटी के लिए जिसमें इकोनॉमिक कंडीशंस बेटर हो, या आपको लोअर इकोनॉमिक कंडीशंस का फायदा उठाना चाहिए, वो भी किया जा सकता है जैसे मैंने आपको बताया आपकी विजन डिसाइड करेगी। मान लीजिए आपका प्रोडक्ट ऐसा है जो बहुत इकोनॉमिक है, इनोवेटिव है, आपको पता है कि कस्टमर्स के लिए बहुत यूजफुल रहेगा और वो भी लो कॉस्ट पे, या आपकी मिशन का पार्ट हो सकता है प्रोवाइडिंग क्वालिटी प्रोडक्ट और सर्विसेज एट ए लो कॉस्ट एट एन अफोर्डेबल प्राइस, वी आर अ कंपनी विद इंटेग्रिटी ट्रांसपेरेंसी, ये सारे वर्ड्स आप अपने विजन और मिशन स्टेटमेंट में आइडेंटिफाई करेंगे और वो स्ट्रैटेजी से इंटर रिलेटेड है, वो एनवायरमेंट से इंटर रिलेटेड है। इकोनॉमिक और पॉलिटिकल फैक्टर्स के बाद आता है सोशल फैक्टर्स। आप जब अपना प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं, आप प्रॉफिट्स कमाना चाहते हैं, आप अपने स्टार्टअप को एस्टैब्लिश करना चाहते हैं, आपको ये देखना पड़ेगा कि सोसाइटी एज अ होल आपसे क्या एक्सपेक्टेशंस रखती है, या आपके प्रोडक्ट से क्या एक्सपेक्टेशंस रखती है। आपको ये भी देखना पड़ेगा आपके प्रोडक्ट या सर्विस के थ्रू आप किसी कम्युनिटी स्पेसिफिक की सेंटिमेंट्स को तो हर्ट नहीं कर रहे, क्या आपका प्रोडक्ट और सर्विस सोसाइटी एक्सेप्ट करेगी, सोशल कनेक्शंस कैसे हैं लोगों के, इंटर रिलेशनशिप्स कैसे हैं, इंटरेक्शन कैसा है, आपको ये सब चीजें आइडेंटिफाई करनी पड़ेंगी तभी आप अपने प्रोडक्ट की अपनी कंपनी की स्ट्रैटेजी फॉर्मुलेट कर सकते हो। ओके, पॉलिटिकल इकोनॉमिक सोशल एंड अलोंग विद दैट टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स। मैं आपको एक्सपीरियंस के साथ बता सकती हूँ कि ज्यादातर कंपनी टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स पे तो बहुत फोकस करती है लेकिन जो मैंने पहले 3 फैक्टर्स डिस्कस किए उन पे उनका फोकस कम रहता है, और यही रीजन है कि जितने हमारी कंट्री में स्टार्टअप्स हैं उतने ही स्टार्टअप्स फेल भी होते हैं। तो टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स क्या है, मुझे लगता है जितने भी लोग अपना स्टार्टअप करना चाहते हैं जो हमारे साथ जुड़े हैं वो जानते होंगे टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स यानी कि टेक्नोलॉजी कैसे चेंज हो रही है, क्या इनोवेशंस आ रही है मार्केट में, क्या इनोवेशंस आ रही है उस प्रोडक्ट में, दूसरी कंपनीज उस टेक्नोलॉजी को लेके कितनी एडेप्टेबल है, आपकी टेक्नोलॉजी कहीं ऑब्सोलीट तो नहीं, आपकी टेक्नोलॉजी कहीं ऐसा तो नहीं है कि सस्टेनेबल नहीं है, ये एस्पेक्ट भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, अपडेटेड टेक्नोलॉजी क्या चल रही है मार्केट में और आपका प्रोडक्ट कैसे उसको कैचअप कर सकता है। अब इसके लिए मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल लेना चाहूंगी आपके साथ। मोबाइल फोन एक ऐसी चीज है जिसमें टेक्नोलॉजी बहुत स्पीड से अपडेट होती है, तभी आप देखते हैं कि अलग अलग कंपनीज हर दूसरे दिन नया मॉडल लॉन्च करती रहती है, या हर साल तो उनका बंधा ही हुआ है कि दे हैव टू लॉन्च अ न्यू मॉडल। So if there is a company who is not able to catch up with that, those changes will not be able to survive. Motorola ek aisi company thi, Nokia ek aisi company thi, Nokia had to close down for some time. Motorola bhi, they were the pioneers in mobile phone, but they couldn't catch up with the changes in technology. So when you're framing your strategy, identify what are the technological changes that are happening all around you and what are the technological changes that can happen in future, and you have to ask yourself, are you ready for that change? Does your vision mission reflect that? Okay, so do consider that. Along with all these factors, there's one more factor which is gaining
high importance these days, and it is going to be a very important factor in future also. Environment. Now, many startups don't focus on that, but they have to. You have to, while you're framing your strategy, while you're framing your goal, you have to see whether you are sustainable or not. What is your carbon footprint? Aap kaise environment ko affect kar rahe hain, positively ya negatively? Jab hum negatively environment ko affect karte hain, jisko hum technical terms mein negative externality bhi kehte hain, to ek tarike se aapki company ki image kharab hoti hai. अब जो कस्टमर्स हैं, आगे जो कस्टमर्स होंगे, वो सिर्फ कंपनी का प्रोडक्ट नहीं देख रहे, वो ये भी देखते हैं कि आपका कार्बन फुटप्रिंट क्या है, आप इस एनवायरनमेंट की तरफ क्या सेंसिटिव हैं या नहीं है. तो जब आप अपना प्रोडक्ट डिजाइन कर रहे हैं और स्ट्रैटेजी आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि आप उस प्रोडक्ट को कैसे डेवलप करोगे, कैसे प्रोड्यूस करोगे और कैसे मार्केट करोगे, आपको एनवायरनमेंट का भी ध्यान रखना है. जैसे मैंने कहा कि एनवायरनमेंट इज बज वर्ड दीज डेज, तो मैं थोड़ी सी हिचक के साथ आपको कह सकती हूँ कि आप अपने विजन मिशन स्टेटमेंट में एनवायरमेंट सस्टेनेबिलिटी से रिलेटेड भी कुछ जरूर डालें. सिर्फ डालें नहीं बल्कि उसको निभाएं भी. एनवायरमेंट की तरफ सेंसिटिव होना हम सबका काम है. हम सबको इस एनवायरमेंट के लिए जागरूक होना चाहिए. हमारे फुटप्रिंट्स कम से कम होने चाहिए, हमारे नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज कम से कम होने चाहिए. तो एक ये प्रो टिप मैं अपने सारे लिसनर्स को देना चाहती हूँ. जब आप विजन मिशन स्टेटमेंट डिफाइन कर रहे हैं, आप अपनी कोर वैल्यूज जैसे कि ऑनेस्टी, ट्रांसपेरेंसी, सिंसेरिटी, एम्प्लॉय ओरिएंटेड ग्रोथ, इन चीजों के इन वर्ड्स पे फोकस करें. ये कुछ की वर्ड्स हैं जो मैंने इस सेशन में आपके साथ शेयर किए हैं, जो बहुत पॉपुलर हैं और जो यूज करने चाहिए अपनी विजन मिशन स्टेटमेंट में. उसके साथ साथ आप एनवायरमेंट को भी इंक्लूड कर लें एनवायरमेंट की तरफ. जो भी आपका सस्टेनेबिलिटी की तरफ जो भी आपके एक्शंस होंगे उसको जरूर इंक्लूड करें. नेक्स्टली, जब आपने पेस्टल एनालिसिस कर लिया है, आपने देख लिया लीगल, एक और चीज जो एनवायरमेंट के बाद आती है वो है लीगल. तो पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल, टेक्नोलॉजिकल, एनवायरमेंटल एस्पेक्ट्स के बाद एक एस्पेक्ट जो इंपॉर्टेंट है वो लीगल एस्पेक्ट है. लेकिन जैसे मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ बता सकती हूँ, लीगल एस्पेक्ट पे सारे स्टार्टअप्स, एंटरप्रेन्योर्स काफी फोकस करते हैं. उन्हें पता है कि उसका इम्पैक्ट, अगर वो लीगल फैक्टर्स को कंसिडर नहीं करेंगे तो उसका इम्पैक्ट बहुत ज्यादा होगा, तो दे कंसिडर. सो दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम. बाकी फैक्टर्स पे ध्यान देना ज्यादा इंपॉर्टेंट है. लीगल फैक्टर्स में क्या लॉ है आपकी प्रोडक्ट या आपकी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, कहीं कोई पेटेंट तो फाइल नहीं हो रखा, कहीं आप किसी लॉ को ब्रेक तो नहीं करेंगे अपने प्रोडक्ट या सर्विस के थ्रू. इन चीजों पे जरूर ध्यान दें अपनी स्ट्रैटेजी बनाते समय. एक और चीज, जब आप डिसाइड कर रहे हैं कि वेदर यू वांट टू बी एन अग्रेसिव प्लेयर और नॉट, वेदर यू वांट टू कम्पीट और कोऑपरेट इन द मार्केट, आइडेंटिफाई ऑल द रिस्क दैट आर इन्वॉल्वड. आइडेंटिफाई एंड व्हाट आर द सीरियस वंस एंड व्हाट आर द रिस्क दैट यू कैन मैनेज. क्या रिस्क हो सकते हैं जब आप कंपटीशन स्ट्रेटजी फॉलो करते हैं? सबसे बड़ा रिस्क यही है कि जब आप एग्रेसिव हो तो ऐसा तो नहीं है आपका कॉम्पिटिटर भी शांत बैठेगा, दे कैन ऑल्सो बी अग्रेसिव टुवर्ड्स देयर बिजनेस. सो यू हैव टू सी व्हाट आर योर कॉम्पिटिटर्स डूइंग. विल दे ऑल्सो बी अग्रेसिव? विल दे कोऑपरेट विद यू इफ यू कोऑपरेट विद देम, और दे विल यूज इट, दे विल यूज इट एज एन अपॉर्चुनिटी? What are the risks that you will face if you, go against all the companies which are already existing? So when you are designing your strategy, list down all the risks that are involved with both the strategies. These risks are specific to each product or each business. Har business ke liye ek alag risk hai, har business ke liye ek alag opportunity hai. Aapka jo bhi idea hai, jab aap usko convert karne wale hai, to aap in risk और अपॉर्चुनिटीज को बहुत ज्यादा ध्यान दें और उसी के बेसिस पे अपनी स्ट्रैटेजी बनाएं कि आप कंपीट करना चाहते हैं और या कोऑपरेट करना चाहते हैं. वेल, एक और चीज जो मैं यहाँ पे आपको मेंशन करना चाहती हूँ कि विजन स्टेटमेंट यूजुअली ऐसी होती है जो आपकी लॉन्ग टर्म है, लेकिन मिशन और स्ट्रैटेजी यू कैन चेंज इट वेरी फ्रीक्वेंटली ऑल्सो. ओके, तो अगर आपको ये लग रहा है कि एक पर्टिकुलर
पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी, मान लीजिए आपने स्टार्ट किया कॉम्पिटिटिव स्ट्रैटेजी के साथ, लेकिन आपको लग रहा है ये वर्क नहीं कर रही क्योंकि आपका कॉम्पिटिटर भी बहुत अग्रेसिव हो रहा है, वो भी आपसे कंपीट कर रहा है और आप मैनेज नहीं कर पा रहे हो, यू कैन ऑलवेज स्विच योर स्ट्रैटेजी टू कोऑपरेट, बट उसके कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं अपनी स्ट्रैटेजी को शिफ्ट करने के लिए. तो मैं आप सबको सजेस्ट करूंगी, जब आप अपना बिजनेस सेटअप कर रहे हैं, आप स्टार्टअप कर रहे हैं, आप अपनी विजन मिशन स्टेटमेंट को ध्यान से लिखें, अपनी स्ट्रैटेजी को बहुत सोच समझ के, पूरी मार्केट को एनालिसिस करके, कॉम्पिटिटर्स को एनालिसिस करके, पेस्टल एनालिसिस करके और स्वॉट एनालिसिस करके ही आइडेंटिफाई करें. दूसरा एक डिसीजन जो एज अ स्टार्टअप आपको लेना पड़ेगा, मान लीजिए आपके पास एक आइडिया है, आप चाहते हैं कि अपना बिजनेस स्टार्ट करें, तो क्या आप इनोवेट करना चाहते हैं, क्या आपका प्रोडक्ट इनोवेटिव होना चाहिए, बिल्कुल नया, बिल्कुल डिफरेंट, या फिर ऐसा प्रोडक्ट जो ऑलरेडी मार्केट में एग्जिस्ट कर रहा है उस प्रोडक्ट को चेंज करना चाहते हैं. ऑफन यू नो, मैंने ये ऑब्जर्व किया जब भी मैं एंटरप्रेन्योर्स के साथ इंटरेक्ट करती हूँ, when they are trying to set up their business, they are very excited. They actually want to change the world. They want to create a world-class product which is absolutely different aur bilkul hi naya hai, jaisa kisi ne dekha nahi hai. Lekin main unhe bhi yahi suggest karti hu ki aap koi bhi product mein innovation la sakte hain, lekin uske liye pehle market ko study kijiye. Aap pehle ye dekhiye ki kya ek naya product banane ki zarurat bhi hai. क्या ऐसा नहीं हो सकता कि आपके पास जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट जो मार्केट में है उसी को थोड़ा इनोवेट किया जाए. अल्टीमेटली इसके लिए, इस डिसीजन के लिए आपको पहले ये देखना पड़ेगा कि आप चाहते क्या हैं, आप क्या यूटिलिटी है जो अपने कस्टमर को, अपने क्लाइंट को देना चाहते हैं, आप कैसे उनकी लाइफ को चेंज करना चाहते हैं. जैसे कि यूटिलिटी में हम कई बार बात करते हैं टाइम यूटिलिटी, प्लेस यूटिलिटी. प्लेस यूटिलिटी मतलब जब आप अपने कस्टमर को चाहते हैं कि भाई कस्टमर को कहीं जाना ना पड़े, उसको जो भी चाहिए उसके घर बैठे मिल जाए ताकि उसका टाइम ना वेस्ट हो. अमेज़न इसी मॉडल पे बेस्ड है. अमेज़न की विजन यही है कि अगर आप उनकी विजन स्टेटमेंट पढ़े तो अमेज़न की विजन यही है कि जितने भी प्रोडक्ट पॉसिबल है कस्टमर को एक क्लिक पे मिल जाए अलॉन्ग विद द प्लेस यूटिलिटी. दैट इज दे डोंट हैव टू गो एनीवेयर, दे गेट इट देयर. टाइम यूटिलिटी कई कंपनीज इस पे बेस्ड है, जैसे कि अर्बन क्लैब का मैं आपके साथ एग्जाम्पल लेना चाहूंगी. उन्हें पता है कि वर्किंग लोग हैं, घर में सफाई करवाने का टाइम नहीं है, या कोई भी सर्विस है, टेलर का काम है, लेकिन टाइम नहीं है जाए, तो उन्होंने टाइम यूटिलिटी प्रोवाइड की. आप जब चाहें उन्हें कॉल कर सकते हैं, वो आपके टाइम की कन्वीनियंस पे आपके घर आके आपको सर्विस प्रोवाइड करेंगे. सो दैट इज अ मॉडल, दे आर ट्राइंग टू प्रोवाइड टाइम यूटिलिटी. So when you're framing the strategy also, it is better that you identify what kind of utility that you want to, you know, provide to your customers. Do you want to provide them time utility, place utility, or form utility? वो आपको बहुत ध्यान से identify करना पड़ेगा. उसी के basis पे आप decide कर सकते हो कि आप innovation करना चाहते हो, या कोई existing product है उसको change करना चाहते हो, या कोई नई सर्विस है जिसको प्रोवाइड करना चाहते हो. जितने भी टॉप के बिजनेसेस हैं आप देखोगे पिछले 5 साल में उभर के आए हैं, उन सभी बिजनेसेस में यही चीज कॉमन है. उन्होंने अपने प्रोडक्ट सर्विस पे फोकस करने के अलावा उन्होंने इस चीज पे फोकस किया कि कस्टमर को क्या प्रॉब्लम्स आ रही है, कैसे हम अपने कस्टमर की लाइफ को बेटर कर सकते हैं, कैसे हम इस सोसाइटी को बेटर कर सकते हैं, कैसे हम एक वर्ल्ड को बेटर प्लेस बना सकते हैं, कैसे हम चीजों को कन्वीनियंट कर सकते हैं लोगों के लिए. और यही मार्केट है. स्ट्रैटेजी और जैसे मैंने आपको बताया यूटिलिटी की बात बताई आपको, अब ये यूटिलिटी भी टाइम के साथ बदलती रहती है, तो आपकी स्ट्रैटेजी को भी बहुत फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा. आपको अपने गोल्स को, जब आप गोल्स लिस्ट डाउन कर रहे हो, आप अपनी मिशन स्टेटमेंट आइडेंटिफाई कर रहे हो, आप अपनी स्ट्रैटेजी फॉर्मुलेट कर रहे हो, यू विल हैव टू मेक श्योर दैट द स्ट्रैटेजी इज very flexible. You can change it according to the changing situation. You can change your product or service as per it is required by the society, it is required by the customers. Correct?
जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल भी लिया था, नोकिया, कई बड़ी बड़ी कंपनीज हैं जो सर्वाइव नहीं कर पाई, उनके पास फंड्स भी पूरे थे, टेक्निकल एक्सपर्टीज भी बहुत ज्यादा थी, ह्यूमन रिसोर्स की भी कमी नहीं थी. प्रॉब्लम कहाँ थी? प्रॉब्लम सिर्फ इनोवेशन में थी, फ्लेक्सिबिलिटी में थी. तो जब आप अपना बिजनेस स्टार्टअप कर रहे हैं, सेटअप कर रहे हैं, तो आपका माइंडसेट कैसा होना चाहिए? आपका माइंडसेट ऐसा होना चाहिए कि मेरी विजन तो फिक्स्ड है जो मुझे अचीव करना है, और वो विजन मॉनेटरी टर्म्स में यूजुअली नहीं होती. आप जब विजन आइडेंटिफाई कर रहे हैं तो आप ये नहीं करेंगे कि मुझे 5 मिलियन कंपनी बनना है, मुझे बड़ी कंपनी बनना है. आप ये आइडेंटिफाई करेंगे कि आप इस वर्ल्ड को कैसे चेंज कर सकते हैं, आप इस वर्ल्ड को बेटर प्लेस कैसे बना सकते हैं. और आप विश्वास मानिए, जब आपकी विजन और मिशन क्लियर और स्पेसिफिक होती है, आपको अपने प्रोडक्ट को इनोवेट करने के, प्रोडक्ट को डिजाइन करने के, सर्विस को आइडेंटिफाई, डेवलप, डिजाइन करने के बहुत सारे आइडियाज आएंगे. आप उनको अपनी विजन और मिशन के अकॉर्डिंगली बहुत अच्छे तरीके से डेवलप कर पाओगे और बहुत अच्छे तरीके से कस्टमर्स को रीच कर पाओगे. अल्टीमेटली हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? हमारा ऑब्जेक्टिव है कस्टमर का इंटरेस्ट कैप्चर करना, कस्टमर को अपनी कंपनी की तरफ अट्रैक्ट करना. नॉर्मली आपकी कोई भी स्ट्रैटेजी हो, कॉम्पिटिटिव स्ट्रैटेजी हो या कोऑपरेटिव स्ट्रैटेजी हो, आप ये आइडेंटिफाई करेंगे कंपनीज बहुत सारे हैं, एंट्री एग्जिट काफी कन्वीनियंट है ज्यादातर मार्केट्स में, और काफी सारे नए बिजनेसेस आते जाते रहते हैं. आप अगर कोई नया प्रोडक्ट भी सेटअप कर रहे हैं, अंटिल यू हैव टेकन अ पेटेंट, जब आप अपना प्रोडक्ट, अगर आपका प्रोडक्ट सक्सेसफुल होता है तो आप देखिएगा पीछे पीछे 10 और कंपनीज आपके बिजनेस में आएंगी, 10 और कंपनीज वो प्रोडक्ट बनाने की कोशिश करेंगी, वो सर्विस डेवलप प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगी. तो अगर आप मार्केट में सस्टेन करना चाहते हो, सिर्फ स्टार्टअप ऑप्शन तो हमारा ऑब्जेक्टिव नहीं है, हम तो सस्टेन भी करना चाहते हैं. अगर आप सस्टेन करना चाहते हो तो हमेशा अपने विजन से अटैच्ड रहो, अपने मिशन को चेंज करते रहो, अपने अप्रोच में, अपनी स्ट्रैटेजी में फ्लेक्सिबल रहो, अपने आसपास के एनवायरनमेंट क्या हो रहा है, पॉलिटिकल इकोनॉमिक फैक्टर्स में आपकी स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस क्या हैं, इन सब पे अगर आप फोकस करते हो तो आप देखोगे कि आप काफी सक्सेसफुल रहोगे, आपकी जो बिजनेसेस हैं, आपकी जो प्रोडक्ट्स हैं वो काफी वायबल रहेंगे. लास्ट चीज जो मैं आपके साथ फोकस करना चाहती हूँ वो है कस्टमर्स या यूजर्स के बारे में. जब आप अपना प्रोडक्ट डेवलप कर रहे हो, जैसे मैंने पहले भी बात की कि आपको देखना पड़ेगा आपके कस्टमर और आपके यूजर को क्या चीज यूटिलिटी दे सकती है, आपको ये भी आइडेंटिफाई करना पड़ेगा वो कौन है, वो कस्टमर कौन है, आपकी क्लाइंट की प्रोफाइल क्या है, वो अपने बाइंग और सेलिंग डिसीजंस कैसे लेते हैं, वो कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि किस कंपनी से कुछ खरीदना है, उनकी सोच कैसी है, क्या वो बहुत ज्यादा एनवायरमेंट फ्रेंडली लोग हैं जो आपके कस्टमर्स हैं, जो आपके प्रोडक्ट को लेना चाहेंगे, या ऐसे हैं जो इनडिफरेंट है, किस एज ग्रुप में है. ये सब चीजें आइडेंटिफाई करने के बाद आपको अपने प्रोडक्ट को डिजाइन करके आपको अपना ग्रोथ पैटर्न फिक्स करना पड़ेगा. आपको अपनी स्ट्रैटेजी में ये भी देखना पड़ेगा कि आप कैसे ग्रो करना चाहते हैं. एम्बिशियस होना बहुत अच्छा होता है, लेकिन जब आप स्ट्रैटेजी फॉर्मुलेट कर रहे हैं, सो आई ऑलवेज सजेस्ट एवरीवन दैट गो वन, टेक वन स्टेप एट अ टाइम. सीधा आप एक बड़ी कंपनी, एक 1 बिलियन कंपनी, यूनिकॉर्न क्लब, इन सब में एकदम से एंटर नहीं कर सकते, उसके पीछे बहुत मेहनत इन्वॉल्व है. तो आप अपना एक बड़ा गोल, बड़ी विजन और अपना ग्रोथ, फाइनल ग्रोथ के साथ साथ एक ग्रोथ ट्रैजेक्टरी भी ड्रॉ करो, वो भी आपकी स्ट्रैटेजी का पाथ है कि जो आपने अचीव करना है आप कैसे स्टेप बाय स्टेप अचीव करोगे, आपके 1 ईयर के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, और कैसे आपको लगता है कि आपका जो इनकम ग्रोथ है वो बढ़ता जाएगा, आपके प्रॉफिटेबिलिटी गोल्स क्या हैं, क्या आप इनिशियली प्रॉफिट अर्न करना चाहते हो या आप अपनी मार्केट क्रिएट करना चाहते हो, क्या आपका ऑब्जेक्टिव सिर्फ रेवेन्यू मैक्सिमाइज करना है या सेल्स मैक्सिमाइज करना है. उसी के बेसिस पे आप अपनी स्ट्रेटजी फॉर्मुलेट करोगे, उसी के बेसिस पे आप अपने
फोर पीस के डिसीजंस लोगे, प्राइस क्या होगा, प्रोडक्ट कैसा होगा, प्रमोशन कैसे करोगे एक्सेट्रा. जब आप प्रमोशन करते हो, प्रमोशन की बात क्योंकि आई है, मैं एक लास्ट चीज बोलना चाहूंगी. जब आप अपनी प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हो, एडवर्टीज कर रहे हो, या अपने आइडिया को फ्लोट कर रहे हो अपने कस्टमर्स के लिए या मार्केट के लिए, आपकी विजन और मिशन स्टेटमेंट उसमें रिफ्लेक्ट होनी चाहिए. आपकी कोर वैल्यूज एज अ कंपनी, एज अ स्टार्टअप, आपकी प्रमोशनल जितने भी जो भी आप चीजें यूज करेंगे, वीडियोज, ऑडियोज एक्सेट्रा, उनमें आपकी कोर वैल्यूज रिफ्लेक्ट करनी चाहिए. ओके, तो एक चीज और जो मैं फाइनली ये सेशन खत्म होने से पहले आपको लास्ट में कहूंगी कि आपकी विजन, मिशन और जो स्ट्रैटेजी है वो तीनों आपस में जुड़ी हुई है और एक से दूसरा डिफाइन होता है. तो पहले आप अपने विजन से स्टार्ट कीजिए, उसके बाद आप अपने मिशन को आइडेंटिफाई करने में आए, और उसके बाद आप अपनी स्ट्रैटेजी को मिशन और विजन से जोड़ें. जब आप स्टार्टअप में ऐसे करेंगे तो डेफिनेटली यू कैन बी एक्सट्रीमली सक्सेसफुल. ओके, दैट्स इट. दैट इज व्हाट आई वांटेड टू से इन टुडेज फेसबुक सेशन. सो डॉक्टर मोमिता. Thank you, Dr. Vijayita, for that very, very interesting session. And I hope हमारे जितने भी सुनने वाले हैं, students हैं, faculty members हैं, वो काफी interest लेके आपका talk सुन रहे होंगे. And it has been a really, really informative session that we had today. I would like to invite any comments or observations. एंड हमारे जो लिसनर्स हैं यहाँ पे, वो अगर कुछ कहना चाहें तो काइंडली आप अपनी बात रखें. डॉक्टर शर्मा, आप कुछ कहना चाहेंगे? हाँ, मैं तो ये कहना चाहूंगा कि विजेता जी ने वो क्वेश्चंस डिजाइन किए हैं और उनके आंसर्स दिए हैं जो नॉर्मली जो स्टूडेंट्स के दिमाग में आते हैं, और बहुत एक तरीके से डिफरेंट सेशन इसलिए रहा कि आपने मुझे ये सोच करके मेरे दिमाग में क्या क्वेश्चंस आ रहे होंगे, स्टूडेंट के दिमाग में क्या क्वेश्चंस आ रहे होंगे स्टार्टअप के विजन डिजाइन करने में या मिशन के बारे में सोचने में या इवन पूरी स्ट्रेटेजी प्लान करने में, उसको कहां से कहां कैसे ले जाना है, किस किस तरीके की प्रॉब्लम्स आएंगी, क्या क्या आपके सामने चैलेंजेस आएंगे, उनको आपने अपनी तरफ से एक सोच लिया कि दीज आर दी बेसिक क्वेरीज ऑफ दी पीपल हु आर गोइंग इन दिस डायरेक्शन, और उनका जवाब इतनी सिंपल लैंग्वेज में जो आपने दिया है उनके लेवल पर जाकर के, आई थिंक इट इज अ वंडरफुल सेशन. उनके लिए बहुत यूजफुल रहेगा, क्योंकि बच्चे यही सोचते हैं, उनके दिमाग में सवाल आ रहा है, फिर वो पूछना चाहते हैं, और आपने वो काम अपने आप कर दिया, सवाल भी किया और उसका जवाब भी दिया. सो दैट वे आई थिंक इट इज अ मोर इम्पॉर्टेंट एंड यूनिक सेशन. एंड रिगार्डिंग दिस स्टार्टअप, जो भी एस्पेक्ट्स, जो भी इश्यूज हैं, राइट फ्रॉम आइडिया कंसेप्शन टू द फाइनल स्टेज, उनको आपने बहुत अच्छे तरीके से इंटीग्रेट करके जो प्रेजेंट किया है, आई थिंक दिस विल बी वेरी यूजफुल फॉर द स्टूडेंट्स. थैंक यू वेरी मच फॉर टेकिंग सच ए गुड सेशन. थैंक यू डॉक्टर शर्मा. वी हैव मिस्टर एना राजेंद्र प्रसाद who has raised his hand. I would like to invite him first, and then Dr. Shravan Kumar, please. Dr. Rajendra Prasad, please. Good morning, ma'am. I'm Dr. Rajendra Prasad, the ERD from RC Pune. It was a wonderful session from Vijayata madam. And over here, always, you know, we have some innovative ideas within, you know, people. But most of the time, you know, we get stuck, you know, that innovative program doesn't come to existence when it comes, when we talk about, you know, the financial issues. Suppose, you know, I have a very, very innovative idea. It can be, I can succeed in the entrepreneurship, which I'm planning about. But when I think about the financial issue, I'm not strong, and
maybe in India, I mean, that is the reason why the ideas are not coming out. If you can give throw some highlights on the funding agencies and any subsidies that are given from various organization or departments, where you know the citizen who wish to come out with the new ideas or with new startup can be encouraged and they can come ahead, you know, to continue with the project. Thank you, Dr. Rajendra Prasad. Dr. Vijayta, would you like to respond? Yes. I think he has quite a very important. Also need to understand our students also need to know about various funding agencies. Today I just did not concentrate on that. That was not part of the discussion we have, but definitely we should coordinate and organize more such sessions on funding, etc. I think you have also. We had organized session on this, and Momita, if you can immediately find out the link of that, you can share that link, YouTube session. It's a very common question. Normally, every student who is having this kind of idea for a startup or business, they face this kind of problem. So that's a very important issue. And to address that, we had conducted such a session, the previous one of the sessions. I think that will be helpful, and that can be shared with Dr. Rajendra and others also. Yeah, I'll be just sharing. Yes. I've missed that session. Maybe if you can share the link. Yes, that we will share. That we will share. Thank you, sir. Just to add, Dr. Rajendra Prasad, see the schemes if you talk of, the government schemes which are there to promote entrepreneurship and also for handholding, all these schemes have been divided into three-tier kind of a system, wherein there are certain agencies which help at the central level. So they basically help those agencies which are at the state level. So central agencies such as there is institutions under Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises. They are there. They give various kinds of training. As in the beginning, Dr. Vijayta has said, that finances are not the only requirement. There are non-financial requirement also in the business, such as mentors, such as getting a platform for marketing of their products, etc., etc. So for that, there is an institutions which is set up by the MSME Ministry. That institution, it helps the state level institutions, you know, to conduct certain training programs for those people who are there, who want to set up their own enterprise. And then there is a department for promotion of industry and internal trade, which is called as DPIIT. That department, in fact, it decides whether you can be called as a startup or not, right? So if you want to get the facilities of a startup, you have to register yourself under DPIIT, and then you'll get a number. And then you'll be called a startup, and there are certain facilities or maybe in terms of relaxations or exemptions which are given to startups. They are also, you know, be offered to the aspirants of the business. And then there are state level institutions that support business. They may be state financial corporations, SIDCs, SDIs, district industries, industry center at district level if you see. So there is a kind of system which is, you know, prepared by the government, and that is why we have become one of the largest entrepreneurship ecosystem in the world. We are the second largest, that is, because the whole focus of the government is to provide support to the students or to anybody who wants to become an entrepreneur. So as it has been suggested that maybe there has been sessions in the past which has thrown light on various schemes which helps for funding, etc. And yes, I forgot about Mudra. Mudra is also such a good scheme under, you know, it's a central government scheme again for someone who wants to set up their own enterprise. So likewise, there are various supports. We just have to know them. We just have to know how to acquire them. That is important. Thank you, Dr. Anupriya. I have posted the link. Yes, Dr. Vijayta. Yeah, sure.
Thank you, Dr. Anupriya, for throwing back on all the funding. Yes, like I mentioned in the starting, funding is one issue, but there are other issues as well. So that is why I concentrated on one issue, which people often ignore. Ki, are iski kya zarurat hai? But actually, it is very important. So that was the whole idea of the session. Yeah, thank you, Dr. Vijita. Now I invite Dr. Shravan Kumar Pandey for his comments. Thank you, madam. I think this is the great session. We enjoyed a lot, not only learning about ethics and vision and mission of an entrepreneurship. I think, madam, before the going for any project, any entrepreneurship, skill of entrepreneur and its SWOT analysis is most important thing. And after that, we should plan. अभी हमारे घर में बच्चे जो हैं वो कहते हैं कि हम अब स्टार्टअप करेंगे, हमारी एजुकेशन पूरी होगी, हम तुरंत स्टार्टअप करेंगे. वी आर सीइंग देयर आर सो मेनी स्टार्टअप्स स्टार्टेड एंड बट कुड नॉट गेट सक्सेस इन आवर एनवायरनमेंट. एंड फेल्योर ऑलवेज गिव अ मैसेज टू सोसाइटी दैट कि इट कुड नॉट बी हैपन इन आवर सर्कमस्टेंसेस. दिस इज द ग्रेट मोमेंट फॉर अस. We can suggest to our students, our participants in meetings that before going for any startup, we should have a SWOT analysis, we should have a very thorough study of the project. After that, we should design our vision and mission, and after that, we should go for further activities. So this is a great occasion. Dr. Sharma and Madam Das always arrange such discussion for us. I'm very very obliged with ki wo humko aisa mauka dete hain, aise logon ko leke aate hain, Vijita madam jaise logon ko ki jo ye is tarah ke highlight karte hain aur hum log bhi apne ko enrich kar pate apne students ko. Thank you very much. Thank you, Dr. Pandey. Dr. Vijita, would you like to respond? They are to think about things. Thank you, Dr. Vijita. I would like to invite Dr. Abhilash Naik, please, for his views. Dr. Naik. Good morning and namaskar to everybody. It was a great session, Dr. Vijita. I was very attentive listening to whatever you presented today. As Dr. Sharma has said, that you have answered all the questions that generally raise in the minds of the people who are working on startups. I just wanted to have clarification on one point. You said that your vision should be very clear and it should be fixed. But mission you can change. That's what you said, if I correctly remember. But as far as my understanding goes, one must keep both vision and mission fixed. Then only the person can go in the right direction. That, I just wanted clarification from you in that regard. And one more thing I would like to say, it was a very, very practical presentation. That means it was a practical approach to startup. How a person should exert, no, it's not, nothing theoretical about that. You imagined, you visualized the kinds of situations that the learners or the innovators might face in the market, and you responded to each one of the questions that have come to your mind. Thank you very much. Please. Thank you so much, sir, for such kind words. And so I think my objective is achieved. Regarding vision and mission, I just want to clarify, yes, you're correct, that in general, we should keep it fixed. But since the environment is so dynamic, since the requirements are so dynamic, mission kind of provides us direction to achieve that vision. So sometimes in our approach, we have to be flexible so that we can, you know, modify a little bit. But the basic goal is vision. Mission is just the way to achieve that vision. So yes, mission, we should be slightly flexible in our
mission statement? Dr. Vijeta, first of all, let me congratulate you for a very beautiful session that you have presented. And you have very rightly said that vision is fixed. Say for in this case, in this instance, I'm talking about in the case of, starting to or maybe planning to have your own business venture, right? So in that case, your vision is that you want to have your own business venture. If you change it, the whole objective is changed. So vision in this case will remain same. But yes, you have very rightly pointed out that to attain, and then now this is the vision that you want to have your enterprise, right? This is a vision. And that too in this particular area, in this particular field, right? But while designing the mission, you have very rightly said that since the environment is dynamic, it is ever changing. So to cope up with that, and again, SWOT analysis will keep on telling us what all changes are required, and then you have to incorporate those changes, not entirely maybe, but very aptly, wherever it is required, you have to incorporate it in your mission so that you can achieve your objectives, which was defined in your vision. So again, I would agree with Dr. Vijeta Banwari that vision is not generally changed, because if you change the vision, your whole objective is changed. But yes, since mission tell us how to get that objective, how to get that goal, that can differ depending upon the situation. Thank you, Dr. Anupriya. Dr. Naik wants to say something more. Dr. Naik, please. I just wanted to say one thing, that once you, according to the environment, you may change the mission, but once you decide upon the mission, you should keep it fixed. That's what I wanted to say. Let's not confuse between the two. That's what I wanted to say. Thank you. I think at some stage one has to fix the things. Initially, maybe flexible when you are in the initial stage, thinking of conceptualizing what to do, what not to do. At that stage, something is coming to your mind. You are trying to develop your vision and mission. That stage, I think the flexibility can be there. Once you are clear about all the things, that now this is the right way, this is the right goal, target where I want to reach, then at that stage, I think one can fix up these two things. And that is, I think, necessary also, because otherwise you will be reaching nowhere if you do not fix this vision and mission at certain stage. I think today this is perhaps has brought us to the end of today's session. If we do not have any other comments or observations, I would like to just mention one thing. This is my opinion, personal. What I liked the best was, indeed, it was linked to the day-to-day issues of the students who want to be innovators and entrepreneurs. Also, there was something that I saw today was very heartening, and that is our academics from the regional centers are showing interest in today's deliberations, which is, I think I saw Dr. Rajendra Prasad and Dr. Shravan Kumarji expressing their views, which is like, I think for the first time I have heard them expressing their views so nicely here. That means that spark of innovation is being ignited in the minds of all our academics and faculty, which is the goal of this session. Indeed, the students are also benefited. I liked the tool of PESL, which you have mentioned, and maybe sometime we would like to invite you for an elaborate talk on PESL. Which is, as Dr. Shravan Kumar Pandey said, is SWOT analysis is one important aspect, but that the PESL is something which is new to what we are. Of course, it's not a new concept, but in our forum, it is new, and I think you should invite to some other time to elaborate on that. So, Dr. Sharma, if there are nobody else, we would like to end up the session today. Yes, we can conclude session today, and it was good that our regional center people are interacting and they are taking interest. In fact, they are the person who can make these all things successful, because they are the
people who are in contact with the students and whatever we are doing. I will request you all that this session can be shared with these students also. These all are available in recorded form at the Facebook Live as well as on YouTube. And if these are shared to the large number of students, then I think they can take advantage of these sessions later on also as a recorded version. And that is basically the purpose of this entire exercise, because many people, many students are not able to join live, we know. But we have seen that a large number of students are watching our recorded program on the Facebook Live as well as on YouTube. And if these are circulated to the students in our region, then I think more number of students will be benefited. And because you have seen the sessions are very much of the interest and of use to the students who are really interested in doing something for them as a startup or enterprise, then these sessions will be useful. So I will request you all to kindly share these sessions with other students also, so that they can take advantage. So with that, I think Dr. Momita, we can wind up. Thank you very much, Vijeta ji. And we'll keep on troubling you, and then because you have expertise in this field, we know that Dr. Anupriya and Dr. Vijeta, they are two resource person in the field. We keep on inviting you anytime, whenever we think that there is a need, then we depend on you, both of you. So thank you very much. Sir, thank you. I enjoy doing something for my learners, and I just wish that it is useful for. Yes, so that is ultimate aim of all of us. Learners should be that benefited by these all things. Thank you. Dr. Momita, you can wind up. So I thank our expert, Dr. Vijeta Banwari, for sparing her valuable time to give this inspiring talk. I hope you will be associated with our endeavors in the future. I thank all the directors and heads of heads, regional directors, faculty members, and academics of IGNU for attending today's session. I thank Mr. Rajesh Sharma, head of the Public Information Unit, for providing NCID with the Facebook Live platform and ensuring the smooth conduct of this session with utmost dedication. I thank Dr. Upi Sharma, Director NCID, and my colleagues, Dr. Jyotsna Deekshit and Dr. Sujata Santosh, for their untiring support. I thank Mr. Pravan Kumar and Mr. Praveen Chauhan for extending their assistance in the smooth conduct of this program. This brings us to the end of today's session. Hope to see you next week. Till then, namaste.